हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है हाईटेक पीसी वाला में। आप लगातार हमारे चैनल पे आप देख रहे थे नए लैपटॉप, डेस्कटॉप, प्रिंटर और बाकी जो है क्या नाम है आपका सीसीटीवी है, जो भी नया सामान आप देख रहे थे। अब नए साल से या फिर नए महीने से मतलब लगभग मान के चलिए आप जो है दिसंबर 1 से आपको रिपेयरिंग का वीडियो भी मिलेगा। जैसा कि मैंने चैनल बनाया था कि 1000 सब्सक्राइबर हो जाने के बाद रिपेयरिंग का और नए लैपटॉप का, गेमिंग पीसी का वीडियो मिलेगा। अब 1 तारीख से आपको रिपेयरिंग के बारे में जानकारी प्रॉपर वे में यहाँ पे मिलेगी। और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ठीक है।